Hello friends, welcome back. In the last video we have learned the structure of human ovum in detail और learn भी किया कि how to draw the ovum perfectly. अब बारी है to study the structure of human sperm. So what is human sperm? So human sperm is the haploid male gamete. So it is microscopic. So as compared to you can see ovum, it is much smaller. You can see. Now उसका shape कैसा है? It is elongated. Already the outline of the sperm has been shown. Okay, तो यही outline से आपको start करना है the drawing aspect of the sperm. Okay, तो roughly looks like a tadpole. और उसका length कितना है? 0.06 millimeter. Okay, now जो egg का diameter जो है, egg का diameter कितना था? 0.1 millimeter. That is equal to 100 micrometer. Okay, this was about egg. Okay, suppose this is the shape of the egg. Okay, and the size is 0.1 millimeter. So uske comparison mein sperm will be roughly this much. Okay, so this is 0.06 millimeter. That is 60 micrometer. Okay, so sperm is very tiny as compared to what? Ovum. The ovum is actually larger than the sperm. Then the sperm ka ek difference hai ovum se ki sperm is able to move with the help of the tail like structure. So this the elongated, the longest part of the sperm is the tail, usko flagella bhi kehte hain, and the movement is the whirling locomotion. Okay, so to abhi hum log kya hai sperm ka drawing part dekhenge. To already you can see the outline of the sperm is being shown. So overall sperm is divided into three regions. So three region kaun sa hai? Pehla head, the anterior part is roughly oval. To ye front view hai. Front view mein agar hum log sperm ke head ko dekhenge to aisa dikhega ekdam perfect oval. Aur usko agar side se dekhenge to side se naturally wo thoda sa narrow ho jayega, yani ki aisa hai aapka samne se aisa dikhenge aur side se aisa dikhega. Understood? So just like you can see when you put two palms together तो कैसा शेप आता है वो साइड व्यू है. ओके, एंड दिस इज द फ्रंट व्यू, दिस इज द फ्रंट व्यू एंड दिस इज द साइड व्यू. ओके स्टूडेंट, देन द हेड कंटिन्यूज इनटू ए लिटिल यू कैन सी नैरो पार्ट. ओके, उसको हम लोग कहते हैं मिडल पीस, एंड देन द मिडल पीस कंटिन्यूज इनटू द लॉन्गेस्ट पार्ट. ओके, व्हिच इज द नैरोएस्ट पार्ट एंड ऑल्सो द लॉन्गेस्ट पार्ट, उसको हम लोग कहते हैं टेल, जिसको फ्लैजेला भी कहते हैं. ओके, तो नाउ अब बारी है कैसे हर पार्ट में कौन कौन से यू कैन सी कंपोनेंट्स है इंपॉर्टेंट उसको देखने की. तो सबसे पहले आपको ड्रॉ करना है द आउटलाइन ऑफ द स्पर्म, जिसमें होगा एंटीरियर यू कैन सी ऑलमोस्ट ओवल शेप हेड, हेड से थोड़ा सा लंबा और नैरो आपका मिडल पेस बनेगा, एंड द रिमेनिंग पार्ट शुड बी द लॉन्गेस्ट पार्ट. ओके, दैट मीन्स 5 times यू कैन सी लॉन्गर देन द मिडल पीस, कम से कम 5 times मिडल पीस से लंबा होना चाहिए और सबसे नैरो पार्ट होना चाहिए. ओके, लाइक द पेज is available, you can draw it straight also, there is no issue. Okay, or you can show in a you can see wave like manner also. Okay, now to sabse pehle dekhte hain ki head ke andar kya kya component hai. The head has the most important structure, iska union jo hai female you can see egg nucleus ke sath hoga. So that is the oval nucleus. So this is the oval nucleus which is highly condensed. This represents the haploid nucleus, which is end state. अगर you can see left side view में देखेंगे तो it will be seen like this. Okay, now so above the nucleus there is a cap like structure. There is a cap like structure. तो न्यूक्लियस को पार्शियली कवर करता है. तो दिस कैप लाइक स्ट्रक्चर इट कवर्स द न्यूक्लियर पार्शियली, इसको हम लोग कहते हैं एक्रोसोम. एक्रो का मतलब ही होता है टिप, क्योंकि दिस फॉर्म द टिप ऑफ द स्पर्म. अगर साइड व्यू पे देखेंगे तो नेचुरली दिस इज एक्रोसोम. Now, the acrosome जो है, acrosome, इसको
एक्रोसोमिक कैप भी कहते हैं, सिंस इट स्लाइटली कवर्स द न्यूक्लियस. ऐसा ना, न्यूक्लियस इज हेड, ओके. जैसे हम लोग दिखा सकते हैं, सपोज न्यूक्लियस इज द हेड, ओके, लाइक दिस. ऐसा बनाना मत आप लोग. सपोज दिस इज द हेड, तो उसको कैप पहना हुआ है, तो इसके लिए उसको न्यूक्लियर कैप भी कहते हैं. और उसको गेलिया कैपिटिस भी कहते हैं. एंड इट इज एक्चुअली ए कॉम्बिनेशन ऑफ गॉल्गी प्लस लाइसोसोम एंड कंटेन एंजाइम जो अंडे के आउटर लेयर्स को, यू कैन सी, जो मेम्ब्रेन है, कोरोना रेडिएटा एंड जोना पेरिस्टेरा, उसको डिसॉल्व करने वाले क्या है, एंजाइम्स तैयार करते हैं, व्हिच वी विल लर्न ड्यूरिंग द फर्टिलाइजेशन पार्ट. ओके, नाउ द हैप्लॉइड न्यूक्लियस कंटेन द मेल जेनेटिक इंफॉर्मेशन एंड देन आउट ऑफ द टोटल लेंथ, अभी लेंथ की बात करते हैं. ओके, तो आउट ऑफ 60 माइक्रोमीटर जो आपका हेड है, दिस हेड, इट मेक्स अप अबाउट 5 माइक्रोमीटर लेंथ. एंड द रिमेनिंग लेंथ जो है मिडल पीस और टेल मिला के फिर रिमेनिंग लेंथ होगा आपका 55 माइक्रोमीटर. ओके, सो हेड इज एक्चुअली वेरी स्मॉल एज कंपेयर टू द एंटायर लेंथ ऑफ द स्पर्म. ओके, नाउ देन हेड इज एक्चुअली कनेक्टेड टू द नेक्स्ट पार्ट, मिडल पीस, विच इज स्लाइटली नैरो with help of a short neck or neck ko cervix bhi kehte hain. Okay, so you can see hamara jo gala hai usko bhi cervix kehte hain, uterus ka jo, you can see, mouth hai usko bhi cervix kehte hain, because it is a narrow part. Aur is neck region mein you will find two particles. Okay, to ek upar ki taraf hai aur ek niche ki taraf, so they are centrals. ऊपर की तरफ है जिसको एंटीरियर कहते हैं, उसको कहते हैं प्रॉक्सिमल, आगे वाला प्रॉक्सिमल सेंट्रियोइल, जो एंटीरियर वाला है आगे वाला. और जो दूसरा है जो नीचे की तरफ है, इट इज मोर नियर द मिडिल पीस. ओके, तो उसको कहते हैं डिस्टल, मतलब एंड वाला. पोस्टीरियर, ओके, तो इसी डिस्टल जो आपका सेंट्रल है उससे निकलता है द एक्सियल फिलामेंट विच रन्स अलोंग द लेंथ ऑफ द टेल एंड देन थोड़ा सा पार्ट बाहर आ जाता है. ओके, विच इज नॉट प्रोटेक्टेड बाय एनी कवर. ओके, सो दैट इज कॉल्ड एंड पीस, बाद में हम लोग लेवल करेंगे. ओके, नाउ तो अभी मिडल पीस की बात करते हैं. इन मिडल पीस, ओके, व्हाट इज प्रेजेंट, तो इट इज शॉर्ट पार्ट एंड इट इज अ एनर्जी चेंबर, क्योंकि इसमें होता है माइटोकॉन्ड्रिया एंड माइटोकॉन्ड्रिया इज अरेंज इन ए स्पाइरल मैनर. तो कितने स्पाइरल्स होते हैं, 10 से 14 स्पाइरल. तो कैसे बनाएंगे, जस्ट फॉलो मी. तो आपको एस जैसा बनाना है, जस्ट कीप ऑन ड्रॉइंग एस. स्पाइरली कैन सी कॉल्ड आपका जो माइटोकॉन्ड्रिया है, ओके, स्पाइरल माइटोकॉन्ड्रिया. और स्पाइरल माइटोकॉन्ड्रिया को दूसरे नाम से बुलाते हैं निबन कर्न भी कहते हैं. सो द फंक्शन ऑफ स्पाइरल माइटोकॉन्ड्रिया इज टू प्रोवाइड एनर्जी फॉर द व्हर्लिंग, यू कैन सी व्हाट, मोमेंट ऑफ प्लेजर, जिसकी वजह से स्पर्म इज मोटाइल. नाउ द स्पर्म इज कवर्ड बाय द मेम्ब्रेन. तो ये कौन सा मेम्ब्रेन होगा, नेचुरली इट विल बी द स्पर्म सेल मेम्ब्रेन. एंड द स्पर्म सेल मेम्ब्रेन इज ऑल्सो कॉल्ड स्पर्मालेमा. तीसरा आपका एग का जो था एग मेम्ब्रेन, पहला एग मेम्ब्रेन, उसको कहते रहे उलेमा. तो यहाँ पे स्पर्म है, तो नेचुरली स्पर्म का सेल मेम्ब्रेन क्या रहेगा, स्पर्मालेमा. देन वेरी इंटरेस्टिंग थी. नाउ द स्पाइरल पार्ट जो माइटोकॉन्ड्रिया के उसके आसपास जो साइटोप्लाज्म है, इट इज वेरी थिन साइटोप्लाज्म. दिस थिन साइटोप्लाज्म इन द रीजन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया
इसको कहते हैं मैन चिट, कहते हैं मैन चिट। ओके, सो दिस फॉर्म्स द मिडिल पीस। अब मिडिल पीस कंटिन्यूस इनटू द नैरोएस्ट पार्ट टेल व्हिच हेल्प्स द यू कैन सी स्पर्म टू मूव, बट एट द जंक्शन यानी कि बोल सकते हैं द डिस्टल एंड। देखिए प्रॉक्सिमल मतलब इनिशियल, डिस्टल मतलब लास्ट पार्ट होता है। ओके, जैसे ये जो आपका मिडिल पीस है इसका ये प्रॉक्सिमल एंड है, ये फिर डिस्टल होगा। डिस्टल रीजन में देयर इज ए सर्कुलर, यू कैन से सेंट्रोइड, सर्कुलर सेंट्रोइड। दिस फंक्शन इज येट नॉट, यू कैन सी व्हाट एक्सप्लेन, बट इट इज अज्यूम दैट इट हेल्प्स इन द वर्लिंग एक्शन ऑफ द फ्लैजेला। नाउ जो फ्लैजेला है, फ्लैजेला, सो फ्लैजेला इज द लॉन्गेस्ट पार्ट एंड उसके सेंटर में रहता है आपका द एक्सियल फिलामेंट। तो दिस इज एक्सियल फिलामेंट, दिस इज द एक्सियल फिलामेंट, सो दिस फिलामेंट एक्सियल फिलामेंट ट्रावर्स द एंटायर यू कैन सी लेंथ ऑफ द फ्लैजेला, बट इट कम्स आउट एंड द लास्ट पार्ट जो है एक्सियल फिलामेंट का, इट डज नॉट हैव द covering of the cell membrane and it is not covered by the spermatozoa, तो उसको कहते हैं, इस पार्ट को कहते हैं एंड पीस, एंड द रिमेनिंग पार्ट जो है, जो मेजर सेक्शन है, ओके, यहां से लेके यहां तक जो है इसको कहते हैं मेन और प्रिंसिपल पीस। जो आपका टेल है इट इज डिवाइडेड टू रीजन, द मेन और प्रिंसिपल पीस, जहां पे आपका सेल मेम्ब्रेन रहेगा, द एक्सियल फिलामेंट इज प्रोटेक्टेड बाय द सेल मेम्ब्रेन, एंड द टर्मिनल पार्ट जो खाली एक्सियल फिलामेंट इज नॉट कवर्ड बाय द आपका प्लाज्मा लेमा, उसको कहते हैं एंड पीस। नाउ द एक्सियल फिलामेंट जो है इट इज मेड अप ऑफ हाईली कंडेंस्ड, यू कैन सी व्हाट, डेंस फाइबर्स ऑफ अ कॉम्बिनेशन ऑफ 9+1 फाइबर्स। तो उसका अरेंजमेंट हम लोग दिखा सकते हैं। सपोज दिस इज द कट सेक्शन, अगर मैं अभी एक्सियल फिलामेंट को ऐसा कट करूंगा, दिस इज द एक्सियल फिलामेंट को ऐसा कट कर देंगे हम लोग, तो आपको सेंटर में दिखेगा ए सिंगल पेयर ऑफ यू कैन सी फिब्रिल व्हिच इज सराउंडेड बाय 9। तो पहले डॉट डाल दीजिए, देन यू कैन शो the pair of 9 fibrils like this, okay? So if with this, so we have, you can see, completed the structure of the sperm. And be careful, जो हमने nucleus के अंदर ऐसा eye और ऐसा mouth बनाया, तो don't do that. This is only for, you can see, what fun aspect. तो ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, okay? But only to make the thing interesting, I have done that, okay? So that's why, you can see, this structure, okay? जब सबसे पहले, you can see, किसने ऑब्जर्व किया, लिविनहॉक ने, हु इज द फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी, ओके, उन्होंने स्पर्म को नाम दिया था एनिमेक्यूल, एनिमेक्यूल, ओके, बिकॉज इट वॉज थॉट टू बी ए टाइनी टाइनी ह्यूमन, ओके। सो स्टूडेंट्स विद दिस वी हैव कंप्लीटेड, यू कैन से आपका हमने ओवम भी देख लिया स्ट्रक्चर, और अब स्पर्म का स्ट्रक्चर भी हमने बोला कंप्लीट किया। तो होप यू कैन सी यू विल बी एबल टू ड्रॉ द स्पर्म, यू कैन सी नाइसली करेक्टली विद प्रॉपर प्रोपोर्शन, ओके। नाउ बिकॉज यू कैन सी डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस आर आस्क्ड, यू कैन सी फ्रॉम स्पर्म आल्सो एंड ओवम आल्सो, तो बी केयरफुल विद द लेबल। तो लेबल जो है नेचुरली उसका जो पॉइंट है कहाँ पे टच होता है उसके हिसाब से यू हैव टू गिव द प्रॉपर लेबलिंग्स, ओके। तो चलिए स्टूडेंट्स, बाय फॉर टुडे, नेक्स्ट टाइम वी विल कम एंड सी द स्पर्मेटोजेनेसिस एंड ओजेनेसिस फॉलोड बाय फर्टिलाइजेशन। So take care. Thanks.